द्वारिका नगरी का सच पता करने गए साइंटिस्ट गोताखोरों को वहां पे मिला भगवान सियापति रामचंद्र हनुमान जी का एक विशाल काय गदा, जो कि आप देख सकते हैं। और वो समुद्र के अंदर से उस विशाल काय गधे को देखिए बाहर निकालने की कोशिश कर रहे हैं। और उसके लिए आप देख सकते हैं कितने सारे हेलीकॉप्टर की जरूरत पड़ रही है, और ताकि उस विशाल काय गधे को समुद्र के अंदर से बाहर निकाला जा सके। आप देख सकते हैं